आज हम बनाने जा रहे हैं दोस्तों एक ऐसी डिश जो कि नॉनवेज को भी फेल कर देगी। ये है कटहल बिरयानी। इसे हमने बहुत ही साधारण तरीके से बनाया हुआ है, जैसे कि पुरानी पद्धति में बनाया जाता था। सिंपल, ज़्यादा न तेल मसाले न घी, और उस वेजिटेबल को ध्यान में रखते हुए जो उसके अकॉर्डिंग टेस्ट है वेजिटेबल का, उसे कौन सा तेल मैच करेगा, टैली करेगा, उससे लेके। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा है, मैंने इसमें सरसों का तेल यूज किया है। कटहल की बिरयानी बना रहे हैं तो कटहल सरसों के तेल में बढ़िया रहती है। उसका सरसों का तेल का सौंधापन, कटहल का भी सौंधापन, वो दोनों चीज़ें इससे टैली करती हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने लिया क्या क्या है। प्याज लिया है, हरी मिर्च से 1/2 फाड़ी हुई है, चॉप नहीं की हुई है। जिंजर गार्लिक पेस्ट है, और ये पानी उबाल रहे हैं राइस के लिए। और ये मसाला आपका तैयार कर लिया है। मसाले में आपका जो है बिरयानी मसाला लिया है, और हल्दी ली है, दही ली है, प्याज लिया है स्लाइस, भूंजा उसमें तेल में, होल गरम मसाले, धनिया, पुदीना। ये जो है हम लखनवी स्टाइल में बनाएंगे दम दे के। और लेयर दर लेयर नमक आप इसमें स्वादानुसार रखिएगा। ये पूरा स्टेप बाय स्टेप हम आपको दिखा रहे हैं। जहाँ आपको नहीं समझ में आएगा आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। ये जो है इलायची पाउडर है, इलायची पाउडर डाला। इलायची का फ्लेवर है अलग ही आता है, उसका एरोमा अलग रहता है। ये चावल है, चावल आपके जो है ज़्यादा नहीं पकाने हैं। ये जैसे मसाला आपका हो जाता है तो आधा मसाला आप इसे अलग कर लीजिएगा, आधा मसाला साइड में रख लीजिएगा, आधा मसाला जो है उसी पर लगन में रख लीजिएगा। ये 70% राइस कुक हो चुके हैं। 70% कुक्ड राइस से बना दो, बाकी 30% जो रहता है वो आपका दम में ही पक जाता है। तब नीचे सबसे पहली लेयर जो रहती है वो आपकी मसाले की कटहल वाली है लेयर। उसके ऊपर जो है अब हम ये राइस फैला रहे हैं, जो कि 70% कुक किया हुआ राइस है। ये 70% इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ ताकि बाद में आप ये कहें कि शेफ राइस कितना कुक होता है कितना नहीं, आपने तो बताया ही नहीं। तो आप ये नहीं कह सकते कि मैंने नहीं बताया, मैंने आपको बता दिया है। तो आप उसके हिसाब से प्रिपेयर करिए। ये देखिए, ये पहला लेयर इसका हो गया। अब इसके ऊपर जो बचा हुआ मसाला था वो हमने फिर इसके ऊपर लगाया हुआ है। अब ये मसाले को हम इसकी 3rd लेयर दे रहे हैं। ये तीसरी लेयर हो गई। नीचे इसी के मसाले की लेयर पहली लेयर, दूसरी राइस की लेयर, तीसरी ये कटहल के मसाले की फिर से लेयर ऊपर से। फिर उसके ऊपर हमने ये दिया है चौथी धनिया वनिया, धनिया पुदीने, ये पुदीने का पत्ता है, ये धनिया है, ये इसके ऊपर हमने छिड़का हुआ है। फिर हम इसमें जो है ब्राउन ओनियंस हो आपके पास, ब्राउन ओनियन डालिए, बरिस्ता जिसे बोलते हैं। आप इसमें केवड़ा जल भी डाल सकते हैं। इसमें मैंने दूध, ये दूध है जो, और घी, दूध और घी को मेल्ट करके इसके ऊपर से डाला हुआ है। ये जो है बिरयानी हमारी बहुत ही बढ़िया बेहतरीन टेस्ट आता है। देखने में ही देखिए अभी कितना बढ़िया कलर लग रहा है, और जब आप देखने में ये इतनी बढ़िया खाएंगे तब और कितनी बढ़िया रहेगी। ये बरिस्ता जो कि ब्राउन ओनियन हुआ कहते हैं, जिसे हिंदी में बरिस्ता कहते हैं, वो डाला हुआ है। और ये ऊपर से फिर से इलायची का फ्लेवर, इलायची पाउडर डाला है। और ये है बिरयानी मसाला। सब इंग्रेडिएंट्स मसालों के सब रेसिपी मैंने दी हुई है इसमें। अब वीडियो में आप देख सकते हैं उसमें क्या क्या मसाले पड़े हैं क्या नहीं। जहाँ नहीं समझ में आएगा आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। आप इसे ढक्कन भी लगा सकते हैं और इस तरह सिल्वर फाइल से दम भी दे सकते हैं। इसे सिल्वर फाइल, इसे जो है इतना टाइट रखना है कि चारों तरफ से स्टीम खाली एक जगह से निकलेगी, इसमें से कहीं से भी निकलेगी। वो देख रहे हैं कितनी प्यारी स्टीम्स निकल रही है। अब बिरयानी आपकी तैयार है। अब तैयार है मतलब खोलने के लिए नहीं, अंदर से वो पक चुकी है। और इसे आप 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, फिर 15 मिनट के बाद ये खोलेंगे। अब हम इसे खोलेंगे, अब आपको दिखाएंगे ये कितनी
पकी है बेहतरीन। और इसमें एक टिप है, इसके नीचे जो है तवा, गरम तवे पे ये रखी जाएगी। जो 15 मिनट रखेंगे लास्ट में, वो गर्म तवे पे होना चाहिए, ठंडे तवे पे नहीं। ये देखिए कितना प्यारा एरोमा निकल रहा है इसका, और बहुत ही सुंदर लाजवाब दिख रही है, शानदार दिख रही है। ये आपके नॉनवेज बिरयानी को भी फेल कर देगी। इसे आप सालन के साथ में या रायता के साथ में ले सकते हैं। दोस्तों, अगर भी दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए, और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। दोस्तों, ये बिरयानी हमारी तैयार हो चुकी है। ये रहा, देखिए एक एक दाना इसका कितना बढ़िया आया है। मैं आपको दिखाता हूँ इसमें जो है कटहल को कितना बढ़िया पका हुआ है। ये इसके रेशेस, नॉनवेज में जो मटन से रेशेस निकलते सेम वैसा ही दिख रहा है ये, और खाने में बहुत ही बेहतरीन है ये। देखिए एक एक दाना दाना इसका खिला हुआ है, अलग है, सारे दाने अलग हैं। दोस्तों देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, हर चीज़ परफेक्ट। अगर आप बराबर उस सभी चीज़ों के ध्यान में रख के करेंगे, बराबर बढ़िया आएगी। इंग्रेडिएंट्स, ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जो जो लगे हैं। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।